हाँ दोस्तों, अर्जुन मोबाइल टेक्निकल चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज ये हमारे पास रेडमी का 9A फ़ोन है जिसमें कि हमारा चार्जिंग पिन गड़बड़ है। तो हम आप सभी लोगों को दिखाएंगे पत्ते में चार्जिंग पिन कैसे लगाएं। तो ये हमारा फ़ोन खुला है, तो ये हमारा जैक निकाल देना। और ये पत्ता है जो कि रेडमी 9A मॉडल का है। तो चलिए इसमें हम चार्जिंग जैक आप सभी लोगों को दिखाएंगे कैसे रिप्लेस करते हैं, और बहुत ही अच्छी तरीके से। तो आप सभी लोग हमारे चैनल में बने रहें। तो देख सकते हैं आप सभी लोग, ये हमारा है रेडमी 9A मॉडल जो कि 9A का फाइनल है। तो चलिए हम इसमें जैक लगाते हैं और किस तरीके से लगाते हैं आपको भी दिखाएंगे। तो ये जैक, ये हमारा पत्ता है जो कि इसमें पिन टूट गई है। तो हम न्यू पिन प्लेस करेंगे। पत्ते पे कुछ इस तरह रख लेना है जिससे हमारा पत्ता गिरे नहीं। तो चलिए हम इस पिन को निकाल लेते हैं। तो इससे हम चार्जिंग जैक निकालने वाले जो कि हमारा तो देख सकते हैं आप सभी लोग, ये हमने चार्जिंग जैक निकाल लिया है जो कि हमारे पिन टूटे हैं। तो सबसे पहले पत्ते में पेस्ट लगा के सोल्ड करना है। तो देख सकते हैं इस तरीके से सोल्ड कर लेना है जिससे हमारे सारे ट्रैक क्लियर हो गए हैं, टच भी नहीं। तो चलिए अब इस मॉडल का पिन निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारी न्यू पिन है जो कि रेडमी 9A मॉडल का है। तो चलिए इस जैक को सोल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से सोल्ड कर लेना। उसके बाद इस तरीके से आपको बराबर पिन रख लेना है और जिससे तो देख सकते हैं आप सभी लोग, हमने इसमें चार्जिंग जैक सेट कर दिया है जो कि आप लोग भी देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से।
तो ये रबड़ हम इसमें फंसा दे रहे हैं। तो इस तरीके से चार्जिंग जैक आपको लगाना है। और रेडमी हमारा 9A मॉडल था, जो कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि हमने रेडमी 9A के चार्जिंग जैक पत्ते में कैसे लगाते हैं। तो आप सभी लोग देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। रेडमी 9A का मॉडल था।